तो आज जो मैं आपके लिए एक बाम लेके आया हूँ, इसका नाम है चेस्ट केयर। तो ये जो बाम है ये काम करती है उन पेशेंट के लिए जिसके गले में खांसी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, गला जाम हो जाता है और सूजन हो जाती है, या आप समझते हो जैसे कई तरह की चीज़ें होती है जो खांसी होती है जो कफ से बनती है, कफ जम जाता है, छाती से कफ निकलता नहीं है, लोग खांसते रहते हैं, परेशान हुए रहते हैं, बुरी तरह लगे रहते हैं कि भाई कैसे कैसे करके ये बाहर निकल जाए, पर वो कई बार वो काम नहीं करता। हर किसी को नहीं आता खांसना या निकालना बाहर, तो उसके लिए कुछ मेडिसिन बनाई गई है, कई मेडिसिन और भी बहुत बेहतर। पर ये जो मैंने आपको दिखा रहा हूँ ये आपको ज़्यादातर नेट पे मिलेगी भी नहीं वीडियो, क्योंकि मैं ये चीज़ें जो लेके आता हूँ ढूंढ ढूंढ के, मतलब बहुत ही अलग सी चीज़ें ढूंढता हूँ जो आयुर्वेदिक में ज़्यादा काम करें। एलोपैथिक भी बहुत दवाइयाँ अच्छी आती है, पर ये थोड़ा आयुर्वेद के हिसाब से मैं चीज़ें आपके लिए लेके आता हूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो और जो ये काम करती है। ये ज़बरदस्त प्रोडक्ट है, यूज करके और अच्छे से रिजल्ट लेके हम आपको ये चीज़ें दिखा रहे हैं जो वर्क करती है गारंटी से चीज़ों पे, ठीक है। और मैं इसका आपको बताता हूँ ये ज़्यादातर किस चीज़ों में ये काम करती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने अच्छे से मेंशन कर रखा है, खांसी, नज़ला, जुकाम, बलगम निकालने में सहायक है, श्वास, सोरा को प्रभावी गले के खराश को दूर करता है। ये इस तरह की बीमारियों में काम करता है, मतलब और तरह की बीमारियों में ये काम करता है। और इसका MRP यहाँ पे लिख रहा है 244 का MRP हो गया। और इसकी कुछ ये चीज़ें इन्होंने बता रखी है, जैसे इन चीज़ों का अपना कोई लेना देना होता नहीं, क्योंकि हमें चीज़ें देखनी जो कार अपने लिए फ़ायदेमंद हो और जो अपने लिए कुछ ना कुछ फ़ायदा करे। और एक सिंपल चीज़ मैं बताता हूँ आपको कि आपको ना ये चीज़ यूज करते समय चाहे कुछ भी हो, मेडिसिन कोई भी हो, और जो हमारे हेल्थ के लिए अच्छी होती है, पर हमको डॉक्टर से एक बार अवश्य बात करनी चाहिए, दिखाना चाहिए कि भाई ये ले या ना ले। क्योंकि मैं तो आपको जो चीज़ें कर रहा हूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो, जो हमने इसके ऊपर डॉक्टर का बात करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हेल्थ का मामला होता है। पर अगर डॉक्टर से बात की जाए तो थोड़ा हमारे लिए अच्छा होता है। तो मेरा तो मेन यही है कि आपको मेन बातें मैं बता दूँ, ज़्यादा वीडियो बड़े बनाने का कोई मेरा मकसद नहीं है खींचने के लिए। जो काम की बात हो मैंने आपको बता दी, जो ज़रूरी वो बन कर दिखा दिया। और मैं आपको एक बार ये अंदर से और दिखा देता हूँ कैसी होती है अंदर से ये देखिए इस टाइप की होती है, बाम की तरह। आप इसे अंदर निकालोगे बाम निकल जाएगी, ठीक है। और इसका आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो, मार्केट से ले लो, कहीं भी मिल जाएगी, या ऑनलाइन मंगाओगे ऑनलाइन भी आपको ये मिल जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हो। और एक बात और, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो या आपको मेरी वीडियो में कुछ भी काम की चीज़ लगी हो आपको जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो। और कमेंट तो जरूर किया करो कि मुझे पता लगता है कि भाई हमारी वीडियो के क्या रिस्पॉन्स मिलते हैं और कैसे लोगों को ये चीज़ें पसंद आती हैं। अगर आपको ये व्यर्थ है या कुछ समझ में नहीं आती है, कोई काम की प्रोडक्ट नहीं है, तो आप हमारे चैनल को कभी मत सब्सक्राइब करो और देखो मत, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो रियल है और जो सच में वर्क करता है आप वही वो करो। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करो, कमेंट करो और शेयर भी करो और सब्सक्राइब भी करो। और धन्यवाद।